वैसे हर कविता अपने आप में खास होती है, लेकिन कुछ कविताएं ऐसी होती हैं जो दिल के उन हिस्सों से होकर गुजरती है, उन गहराइयों तक जा पहुंचती है जिनसे हम खुद नावाकिफ होते हैं। लड़के भी उन्हीं कविताओं में से एक है जो मेरे दिल के बेहद करीब है और 1.5 मिनट में उन दृश्यों को सामने लाती है, उन पहलुओं को सामने लाती है जिनको कन्फ्रंट करने से हम खुद बचते हैं, हम खुद जिनका सामना नहीं कर पाते हैं। कि लड़के भी हारते हैं इश्क में, लड़के भी हारते हैं इश्क में, खो देते हैं अपना एक हिस्सा हमेशा के लिए। रोते हैं बिलखते भी हैं, रोते हैं बिलखते भी हैं, चीखते हैं बंद लबों से, दम तोड़ देते हैं अपना किसी की याद में, दाढ़ी बढ़ाकर छुपा लेते हैं अपने चेहरे का गम, लगाते हैं बिना फिल्टर की डीपी और दिखाते हैं सच को ज्यों का त्यों। गुजार देते हैं महीनों एक ही जींस में, गुजार देते हैं महीनों एक ही जींस में, पहुंचना भूल जाते हैं अपने जूतों को अमूमन, सूखते हैं इनके भी आंसू गाल पर ही, सूखते हैं इनके भी आंसू गाल पर ही, बिता देते हैं कई कई दिन बिना देखे चेहरा अपना। रातों की नींद रहती है बाकी, मुंह रखकर सो जाते हैं मेज पर ही, काली सी आंखों में लिए चलते हैं कुछ मरे हुए ख्वाब, काली सी आंखों में लिए चलते हैं कुछ मरे हुए ख्वाब, और कहलाते हैं आवारा निठल्ला बेकार। हताश होकर अपनी गाड़ी को दौड़ाते हैं सुनसान इलाकों में, दूर कहीं अनजान रास्तों में, भूल जाते हैं अक्सर कहां जाना है, खाते हैं चोट अपनों से, अजीज लोगों से सुनते हैं ताने, टूटते हैं बिना शोर किए चुपचाप किसी कोने में, भीतर ही भीतर बिना शिकायत किए दफन कर देते हैं अपने जज्बातों को, पसीने से बनाते हैं क्लिंजर अपना, पसीने से बनाते हैं क्लिंजर अपना, साफ करते हैं पैट्रियार्की का धब्बा, भूल जाते हैं खुद को सबकी खुशी के लिए, भूल जाते हैं खुद को सबकी खुशी के लिए, और अंत में खुद ही खुद को देते हैं कंधा। लड़के भी हारते हैं इश्क में, खो देते हैं अपना एक हिस्सा हमेशा के लिए, हमेशा के लिए।